अरे साला मैं तो स्कूटरी पे था, यहाँ कैसे आ गया? रुको जरा। अबे ये साला कहाँ चला गया? रुको जरा। कहाँ गया बे? अरे भाई साहब स्कूटी कितने की बिक जाएगी? हाँ बिक जाएगी 20,000 रुपए की। ये लो पैसे। भाई साहब वहाँ क्या कर रहे हैं? ये लो पैसे। साला 20,000 रुपए भी ले गया, स्कूटी भी ले गया।